सियाला ते आ गया हिफाजत करो माई मिरासियां ते रजाई घर ते सुता पिया इदे तो बाऊ जे न तो समूह कटने ना मैं दोपहर है लता घाटने आज तो इंज बेकना मैनू अपने अंदरों निकलनी ना दे इंशाअल्लाह ताला तू निकलते ही ना तेन ने सही बंदे रिदाई चाह दे ने सेदी बड़ी बोट जेडी होप तू मैनू अंदर दित्ती पिया कदाई कोई नहीं मैं तिड़का ही टपता पिया हिफाजत करो हाँ तो मैं रजाई दी दुकान के ते अपने आप ही सुता पिया पिछली दफा ही तेरा प्यो कोरे निकले आई लखवाना थी हो देख लो चंगा भला बंदा होते अंदर ये कहा जिद करूली करनी है जो सच्चा करेगा तेनू इस गल दा किवें पता बाबा तुहाडे घर करना होए ना फरीद मैं एक 6 महीने न ते घर खाएगा ना एटा बन किसी करे फरीद कमरा तू चुप कर चलो नहीं करे बैठा कोई मसला कोई नहीं आपको नहीं मैं तो जेले कर बैठा कुछ नहीं जेले बैठा ही अपने घर है अपने वाह सियाला वाह ये बहुत है आखिरी झटके नहीं तेरे नहीं मैं मार्च तक मैनू पता है मैं कोई और कारोबार करे ना मैं तो बालों नहीं अंदर रखा हुआ है हाँ ये तुम्हारा फायदा है मीरजादे दा लाज बाहर पिया होंदे छावदे सदूक के पाया बाबा अट्टा भू ये लोग उधारा देंदे न जा सियाले लकड़ी उधारियां कौन दे चौका सेंज वन्ने फूकण वाला दिहाड़ी ते रखे ओ फरीद तेनू सियाले दा पाक लग गया तेरी मां नू पकड़ा मारे सके ही नहीं है मेरा अपनी भाई दसा रात ठाट दे आती भी काई भी अंदर आवाज आती आई छोड़ा सावला मैं का हुन थोड़ा थोड़ा जावन वाले सेरे तो याद करूं खुशियां दा महीना रात 3 बजे पाला भीड़ में सवेरे पाया कर फजल कर मैं तुझे दाई बेक असा अल्लाह नु नहीं बुलाने क्यों नहीं बड़ा अल्लाह नु याद करें दियो इधर सियाले दबिया है दमे हर के अजान ते कलमा भरे दी मां बेटी के बुरे नसीब दिमाग पटी गया पागल हो गया सर्दियों पिया के मां नु हाँ सियाला मैं भी क्या खड़ा हुआ सुता ला पूरा बिल्कुल पूरा और सुतर छोड़ दे देख लो अजे तो खाया अस जदन तू आवे मैं कपड़े अंदर वेदा ही नहीं कपड़े चु निकला नहीं दे सारे टबर नु अंदर छड़कार होसन मालूम सवेरे गुल मैं तो एन मेरे तो देख लो खाड़ी दा एन खड़कार है जी मैं मोबाइल नु ऑपरेशन लगी 3 महीने सियाला कर रहे इना नु कपड़े ही नहीं आंदे क्योंकि जल्दी घोड़ते जो पिया रहा ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ फरीद हर महीने कपड़े आते जाते सलमान ऐसा ईसाई है अच्छा अंसर बिरा और मैं तुम्हारी 3 चवां दी वालदा ते मैनू हाई ते गल